हाय गाइस, वेलकम टू माय व्लॉग। मेरे व्लॉग में तुम्हारा स्वागत है। हम नींद से उठ गए और फटाक से तैयार भी हो गए और निकल गए खेत की तरफ। खेत में जाते जाते देखो कितनी गर्मी की इससे कितनी नदी सूख गई है। और अभी हम निकले थे पूरे 12 बजे निकले हुए और देख भी सकते, मतलब मैंने अभी घर से बाहर गिले करके नहाया था और अभी मैं पूरा, मतलब पूरे बाल सूख गए हैं मेरे। तो गाइस आज का टेम्परेचर 43 डिग्री सेल्सियस है, मतलब कितना ज़्यादा। अगर 50 पे चल गया ना तो पता नहीं क्या होने वाला है धरती पर। तो गाइस अब निकल गए हम घर की तरफ। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगले ब्लॉग में। आज के लिए बाय बाय।